With me in the pavilion, I've got the legends, the superstars, Wasim Akram, Waqar Yunus, Misbah Ul Haq and Wahab Riaz. And with that, friends, let's start with your Ask the Pavilion questions and comments and loves and shikwe and gile, all things that are coming. We will try to cover more and more. Why not? First of all, our senior journalist, Rashid Shakur, thank you for your support. He has a very emotional note sent us that you are thanking the five of us from the heart. चारों लेजेंड्स का खास तौर पे मुझे भी उनका प्राइवेट मैसेज आया जी सो वी आई वांटेड टू से थैंक यू सर थैंक यू वेरी मच वी स्टार्ट ऑफ विद दैट एंड विद दैट वी गो ऑन टू आवर आस्क द पवेलियन ताहिर डार का सवाल है वो कहते हैं व्हाई आईसीसी जूरी नॉट अवॉर्डेड बाबर आजम प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट एज विराट कोहली इन 2016 2014 शेन वॉटसन ऑन 2012 अकॉर्डिंग टू मोस्ट रन्स I think, I don't know, it's a criteria. It doesn't have to be most runs. If you look at it, in a bigger picture, yes. Who does the most runs, but you know, the impact too. That this particular player has his tournament on his team, his impact is how it is. And Warner has almost won the most matches alone. Absolutely. So maybe that's why, and his team has World Cup too. So it's asking on the cake ke Warner ko mila ki personal agenda nahi hai kisi ka wo ICC decide nahi karti mostly commentators hote hain jo pick karte hain unhone naam bhi bataye the un commentators ke aapke jo us jury mein the theek talal ka sawal hai bada interesting sawal hai do you think pakistan have discovered their brand of cricket or are we still finding it I think especially in these conditions for this world cup पाकिस्तान को सूट करता था जिस तरह का कम्बिनेशन था आई थिंक ये ज़बरदस्त कम्बिनेशन था बट नॉट फॉर ऑस्ट्रेलिया आई थिंक गोइंग देयर यू नीड कपल ऑफ चेंजेस यू हैव टू जस्ट थिंक अबाउट कि वहाँ पे हमारे पास फास्ट बॉलिंग और कौन सी होगी मे बी ए फास्ट बॉलिंग और राउंडर हमें चाहिए होगा और जैसे मैंने कल के प्रोग्राम में भी बात की थी कि वहाँ पे डिफरेंट सिनेरियो है बाउंड्रीज स्केयर बाउंड्रीज बढ़ी हैं फास्ट बॉलिंग ज़्यादा आपको खेलनी है वहाँ पे स्केयर ऑफ द विकेट जो स्ट्रॉन्ग होंगे बैट्समैन वो वहाँ पे ज़्यादा रन्स करेंगे हिट थ्रू द लाइन वो जो आगे बॉलिंग है वो कम है और मोस्टली शायद जो टीमों की बॉलिंग लाइनअप होगी वो यही होगी कि 16 ओवर्स में भी या 14 ओवर एटलीस्ट आपको फास्ट बॉलिंग के खेलने पड़ें आई थिंक लुकिंग एट दैट यू नीड few changes and obviously Pakistan will look for that. All right, Mohid Rana pooch rahe hain, ask the pavilion mein, when will we see you guys again, Mr. Presidente? Yaar, yeh hai te khatam hon deo pehle. Ho jayega thodi der mein. Phir dobara da bhi plan kar lenge. Abhi kuch nahi pata, but inshallah soon. Wahab is not available, he's a busy boy. He's off to T10 tomorrow and then from there, Sri Lankan Premier League, then PSL, and then some another league after that. Probably Pakistan. Probably Inshallah. Pakistan, inshallah. We pray for your recovery. Achha, janab. Thanks, Sayyid Amir Raza ka ye hai pegham. Thanks, legends, for such a wonderful, humorous, lively, thought-provoking coverage throughout this World Cup T20. A Sports has made its top rank among sports channels. Very well done. Sab achha tha, ask the pavilion, except Wahab's. Circle questions using indirect channel. What does that mean? Circle questions? वो कौन से हैं? ये कौन से सवाल हैं? जो दोस्तों जो दोस्त नहीं भेजते रहे मेरे ख्याल में. True indirect channel. मुझे लगता है. और वहाब की एक बात तो बताई नहीं आपने. जी. ये 14 दिन में इसने अपना घर पूरा बना लिया. मार्बल किन्ने दे आए इट किन्ने दिए सीमेंट दी बोरी दा की पाए सरिया किन्ने दे सरिया डिलीवर हो गया कि नहीं होया मैं मेरे ए वाला कान नहीं जेड़ा मार्बल सुन सुन के ना नीला पीला हरा आई एम जस्ट सिक ऑफ दैट ऑल राइट ठीक है जनाब करे अभी मार्बल मुझे खुद दिखाई देगा वहां ये देखिए कितना प्यारा ये देखा पहले लास्ट 15 डेज आई एम जस्ट हियरिंग अबाउट मार्बल I'm trying to help you ke phatafat kar yeah jaldi se decision kar acha Nadeem Asim ka sawal hai assalamu alaikum to all the respected panelists Justin Langer is Australian coach for Australia why you are not specially Wasim bhai please answer aap kyun nahi hai hamare kitni dafa ye answer loge sawal hai main kya kar sakta tu bhi dekh ke sawal pick kar raha hai ki kar raha are line ja rahe ne main to dusra line ja rahe ne puchi ja rahe I answered this question I'm happy where I am And teams got on a right note, success pe ja rahe hai, upar ja rahe hai, and they're happy where they are. Okay.
क्वेश्चन फ्रॉम अहमद फ्रॉम टोरंटो, और सवाल है मिसबाह उल हक के लिए, और वो कह रहे हैं कि इट इज हाईली अप्रिशिएटेड रिजवान, नो डाउट हैज अचीव्ड वंडर्स, बट देयर इज अ बेसिक लिमिटेशन व्हिच हैज बीन सीम्स लाइक हैज बीन वर्कड आउट बाय ड्यूरिंग द नामीबिया स्कॉटलैंड मैचेस. He is a little weak on the offside. The best he can do is cut the ball on the offside. The team seem to be bowling to him fuller lengths outside the off stump, and he gets beaten. So basically, I guess what he's trying to say is that how can he overcome this limitation? That is his part one of the question. Please. Obviously, I think he will work on that. But एक चीज आपको याद रखनी चाहिए कि दुनिया में जितने भी player हैं. कहीं ना कहीं वो कोई ना कोई ऐसी जगह होगी जहाँ तो शायद नहीं खेलते होंगे, बट मोस्टली दोज प्लेयर्स स्टिक टू देयर स्ट्रेंथ्स. एंड पे आपने देखना क्या है, एक बंदे ने 1000 से ज़्यादा रन्स किए हैं, उसको 90 की उसकी एवरेज है, ओवरऑल स्ट्राइक रेट उसका 140 प्लस है, सो दैट मैटर्स. ठीक है, अगर आप उसको इम्प्रूव कर लेते हैं उस चीज़ को जो आपको लगता है कि यहाँ पर वीक हूँ मैं थोड़ा सा, तो दैट विल बी एन एडेड एडवांटेज उसको. But I think the way he's scoring runs or जो उसका result आ रहा है, I think that is more than enough for the team. But still improvement की गुंजाइश होती है. पर बड़ी जबरदस्त बात है अहमद कि आप टोरंटो से ये चीजें नोट कर रहे हैं इतने दूर से. But yeah, I guess teams have figured something out there. Let's talk next up. Fawad Khan, Waqar Yunus, आपसे पूछ रहे हैं कि वकार आप और पैनलिस्ट ये कह रहे हैं कि टीम शुड प्ले फास्ट इन द फर्स्ट 10 ओवर्स. While batting first, is the risk of losing early wickets and then posting a good total halt the progress of teams? If you're going to hold back in the first 10 overs, you're going to lose more games. Very simple. ठीक है ना, आपने देखा ना इसीलिए कि run उतने नहीं बनते फिर. You know, ये mistakes सारी टीमों ने की है कि अच्छा थोड़ा सा मुश्किल है शायद, विकेटें बचा लो, बैक एंड पे करेंगे. बैक एंड में आप सेकेंड इनिंग में तो कर सकते हो कि आपके सामने रन रेट पड़ा होता है कि आपने इस पे पहुंचना है, यहाँ पहुंचना है आपने. फर्स्ट इनिंग में आपको नहीं मालूम है कि क्या व्हाट इज गुड टोटल. और आज की जो पिच थी, दैट्स अ पिच वेयर यू कुड हैव इजीली पुट अनदर 15-20 रन्स, राइट, व्हिच दे आई थिंक दे मिस्ड आउट. बहुत सारी टीमों ने किया ये इस वर्ल्ड कप में कि पहले आराम से खेल लो एंड देन विल रिकवर. रिकवरी नहीं होती है, मुश्किल हो जाता है. या मुश्किल हो, इसलिए इट डज रेयर हो जाती है. ऐसा नहीं हर दफा, पर रेयर हो जाती है. ओके, ऑल राइट. एहतशाम खान कहते हैं ग्रेट शो, ग्रेट टीम, लव यू वसीम भाई, मिसबाह, वकार, वहाब. क्वेश्चन टू वसीम अकरम, व्हाई यू डोंट टीच योर टैलेंट टू न्यू जनरेशन. पाकिस्तान टीम को कोचिंग की बात नहीं कर रहे, कह रहे हैं व्हाई डोंट यू टीच योर टैलेंट टू द न्यूअर जनरेशन, यंगर जनरेशन. आई डू, पीएसएल में बैठ के क्या मैं झक मारता हूँ यार. आई डू, अमरूद नहीं बेचता हुआ, सब बच्चों को बताता हूँ, अपनी टीम को बताता हूँ. क्या हंस रहे यार तुम लोग. नहीं, दे थिंक आई जस्ट सिट फॉर वन मंथ ड्यूरिंग पीएसएल विद कराची किंग्स. आई जस्ट, या बाकी लड़के भी मिलते हैं, शाहीन, हारिस राउफ, जो नए लड़के आ रहे हैं, दे ऑल कम टू मी, आई स्पीक टू देम, आई टेल देम व्हाटएवर नॉलेज आई हैव, ऑफ कोर्स बताऊंगा उनको यार. लेकिन वसीम भाई, अब अपना अमरूद चेंज करके ना कोई सेब सूट ला लो. नहीं, उन्होंने फिर उन्होंने लाला बेर. कह रहे हैं कि प्रॉपर कोचिंग रोल में आया ना, ताकि आया हो ना कराची किंग्स में, दो साल मजा आया ना, एंजॉय किया ना. Here we go. Question, सनी दुरानी. सनी दुरानी पूछ रहे हैं मिसबाह से, Why didn't Williamson bowl his off-spinners to Warner, especially when Sodhi was not bowling well? कौन सा off-spinner था? You know, part-time off-spinner. दूसरे पास है जेड़ा मार्श खड़ा थी, ओला की करना. हाँ, वो मार्श का क्या करते हैं दूसरी साइड से वो? ओ तो रोकी नहीं सी रहा किसी को. मार्श ने off-spinner Williamson को ना चार छक्के कम से कम मारे. दसवें ओवर में मैच खत्म. उससे बेहतर ऑप्शन थी मेरे ख्याल में फिलिप्स, उसने जिस तरह के बॉल किए थे वो भी कर सकता था, बट द रीजन वॉज मार्श, ही वॉज गोइंग ऑल गन ब्लेजिंग. वो तो मेजर सैंटनर का बॉल नहीं गिरने दे रहा था, तो वो ऑफ़स्पिनर को तो बिल्कुल ही नहीं छोड़ना चाहिए. बिल्कुल ऐसे ही है. ऑलराइट जनाब, अगला सवाल. एक्चुअली वो कोचिंग वाले सवाल बहुत ज्यादा है वसीम, रैंडम, और वो रैंडमली दिल करते हैं. नहीं, मैं वो उसको कर रहा हूँ. अच्छा जनाब, सरवर कैसर कह रहे हैं, हैदर अली, अब्दुल्ला शफीक, सऊद शकील और एनी वन एल्स, हु डू यू गाइस थिंक इज द नेक्स्ट बिग थिंग फॉर पाकिस्तान? आई थिंक मिसबाह, लेट्स स्टार्ट विद यू. आई थिंक डिफरेंट काइंड ऑफ बैट्समैन है, बट ओवरऑल टेक्निकली मोर साउंड मुझे लगता है इन सब में अब्दुल्ला शफीक है. गो के सऊद शकील ने बड़ी परफॉर्मेंसेस की हैं, ही इज ऑल्सो अ गुड
बैट्समैन फॉर लॉन्गर वर्जन स्पेशली. हैदर अली जिस किस्म का प्लेयर है वाइड बॉल में स्पेशली शॉर्टर फॉर्मेट में एट द मोमेंट इन T20 क्रिकेट, बट ही कैन ऑल्सो बी डिवेलप इन टू अ गुड प्लेयर विद टाइम विद एक्सपीरियंस. पहले 50 ओवर एंड देन ऑब्वियसली रेड बॉल क्रिकेट. ओके, फैसल मिर्जा का सवाल है, प्लीज पिक माई क्वेश्चन टूडे, इट्स अ लास्ट डे. आई वुड लाइक टू आस्क दैट डज द मैच विनिंग प्राइज मनी डिस्ट्रीब्यूट अमंग्स ऑल प्लेयर्स और गोज टू क्रिकेट बोर्ड ओनली? ये जो प्राइज मनी डिस्ट्रीब्यूशन होती है सिर्फ प्लेयर्स में होती है एंड स्टाफ में. अब डिपेंड पाकिस्तान का क्या है, बट PSL में आई सपोज जिस टीम के साथ मैं मुंसलिक होता हूँ, अगेन गुड उर्दू वर्ड, बिफोर दीज गाइज लाफ आई लाफ एट मायसेल्फ, आई विल मेक श्योर कि प्राइज मनी सबको इक्वल मिले. उसमें प्लेयर भी हैं, उसमें मैनेजमेंट भी है, उसमें महसूस भी है, उसमें स्टैट वाला बंदा भी है, सबको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होती है. आई डोंट नो पाकिस्तान टीम का क्या है सिस्टम प्राइज मनी में. पाकिस्तान टीम को जो टीम प्लेयर्स होते हैं उनको और एक जो होता है एक्स्ट्रा एडिशनल जो होता है वो मिलता है मैनेजमेंट को. सो बेसिकली अगर 15 लड़के हैं तो 16 हिस्से किए जाएंगे. सो 15 अगर आपको 100 रुपए मिला है कोच को भी, ये डिफरेंट टाइम पर डिफरेंट होते रहे. एक सिंपल होना चाहिए, सबको इक्वली मिलनी चाहिए. हमें जो पता वो यही है कि 15 का अगर स्क्वाड है तो अगर वो कोई टूर्नामेंट जीतते हैं तो जो उसकी प्राइज मनी है वो 15 लड़कों में और 100 सबको मिला है 100 रुपया तो 100 है वो बाकी 8-10 में तकसीम होंगे. कोच का भी पूरा एक होता है जो कोच का भी नॉर्मली जो पहले था कि कोच का भी एक पूरा हिस्सा एंड देन दूसरी जो मैनेजमेंट है उसमें एक डिवाइड होता है. टोटल चेंज होता रहा है, फार्मूला चेंज होता रहा. एक्चुअली वसीम भाई जब हम छोटे हुआ करते थे तो हम जब किसी दुकान पे कोई चीज लेने जाते थे तो उसके साथ वो चूंगा नहीं होता था, तो ये वो चूंगे वाला हिसाब. लेकिन टीम स्पोर्ट में आप हाउ इज इट पॉसिबल, महसूस भी आपकी टीम का हिस्सा है जो आपको रात को शाम को मसाज करता है, तैयार करता है, फिजियो ले लें, ट्रेनर ले लें, कोच ले लें, असिस्टेंट कोच, दे आर पार्ट ऑफ द टीम. यप, एंड यू आर नॉट गिविंग देम, यू गिविंग देम वन हिस्सा, सारे शेयर कर लो आपस में. अब मैंने कहीं और नहीं देखा दुनिया में. आई सपोज दिस इज, आप बिलीव करते हैं कि इक्वल शेयर होना चाहिए. एब्सोल्युटली इक्वल शेयर, ऐसे हर चीज में इक्वल शेयर होना चाहिए. हर चीज में मतलब जैसे हम यहाँ बैठे हैं, जिस तरह हम यहाँ बैठे हैं, नहीं इक्वल शेयर फॉरन मुकर गए ने क्रिकेट टीम दी गल. प्रेसिडेंट साहब सदर साहब फॉरन मुकर गए दोस्तों. इसी मतलब आपका मैच फीस एक होनी चाहिए. हाँ, मैच फीस एक ही होनी चाहिए. बाय द वे आई कांट बाय क्वेश्चन आया हुआ कि कौन किसको पैसे देता है. मैं देता हूँ इन सबको. ये क्वेश्चन पूछा, ये सवाल तो अच्छा है लेकिन बराबर देने चाहिए ना. हम तो ये कह रहे हैं सर. With that, we're going to take a break right here on the pavilion. We'll see you on the other side. Keep watching A Sports and 10 Sports. More fun as we part ways with you guys for this tournament. Welcome back to the pavilion. Main hu Fakhri Alam, aap dekh rahe hain A Sports 10 Sports. Our continued coverage of the ICC Men's T20 World Cup. Australia have become the champions, and we are going towards the end of our. Stunt here at the pavilion. With me in the pavilion, I've got the legends, the icons, the monuments. Waseem Akram, Bakar Yunus, Misbahul Haq, and Wahab Riaz. Waseem, we've made quite a. I love that face. I love that face of yours. That, you know. क्या आप क्वेश्चन का पूछ रहे हैं? क्वेश्चन ये पूछ रहा था कि we made quite a few memories. I made a lot of memories on both sides. Yeah. So did I. It was incredible. I had a great time. Thank you, Wahab. Pleasantly surprised with your knowledge of the game. Thank you. You only play it. Brilliant. You've been patient. Cricketer जो खेल रहा होता है उसके लिए, sportsman के लिए ऐसे बैठना 12-12 घंटे एक ऑफिस में is a big deal. So well done. Vicky. बैठा तो नहीं है. काम सुता है. I mean सुता है. कंबल भी अंदर पड़ा हुआ है. तकिए भी पड़े हुए हैं. फोन भी इधर खोले. घर की टाइलें भी ये लगवा रहा है. मार्बल भी लगवा रहा है. Multitasking की है इसने, guys. Come on. Well done, Vakar. Thank you very much. Thank you, sir. Had a great time after a long, long time. Your knowledge and you know present cricket के बारे में लोगों को बताया आपने and Misbah. Cool, calm, and to the point. Brilliant analysis by you, and of course, the best source in town. Thank you so much. Well done, buddy. Thank you. Engine. To all of us, and to our entire production team and everybody, just sab log jo yahan par involved the, jo hum kal bhi inka shukriya ada kar chuke hain.
The Agha Bata virus has got on to all of us, ladies and gentlemen. The epidemic has spread across. That's really fantastic, though. But I think wo logon ne kuch ne suggest bhi kiya hai, humne bhi ispe guftu ki hai ki aap logon ka ek apna show hona chahiye. The Agha Bata show. Yeah, we're thinking about it. The Agha Bata show. आमने सामने आप really thinking about it. और मुसलसल आप अपनी ही झलकियां निकाल कर एक दूसरे की तारीफें कर रहे हो और हम सब देख के तालियां बजा रहे हो. ऐसा होना चाहिए माहौल. सिर्फ दो एपिसोड होंगे उसके बाद लोग गालियां दे रहे हैं. यही लोग बंद करो की मजाक बनाए हैं. Both of you are legends, man. There's no way कि कभी भी लोग कभी ऐसी बात करेंगे. With that, you know, a lot of people have joined in late to the pavilion. कुछ लोगों ने शुरू के नहीं देखे एपिसोड्स. उनको पता ही नहीं कि कोई जो मजाक हमारे चल रहे थे उन यू हैव टू अप्रिशिएट व्हाट दिस मैन. यस, वहाब ने बड़ा अच्छा आइडिया दिया. ही इज द वन हु हैज कंपाइल्ड द होल थिंग. व्हाट यू गोना डू? वहाब ने डायरेक्टर का किरदार भी जो है वो दिया है. बस यही रह गया सी. यही रह गया सी. उन्होंने कहा मैं आर्किटेक्चर का काम ते कॉन्ट्रैक्टर का काम ते बस हम डायरेक्टर वाला रह गए तो वो भी कर लो. सो ही पुट दिस वीडियो टुगेदर विद ऑल आवर मेमोरीज. अब बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं था कि हमारे क्या क्या मजाक चल रहे थे पहली एपिसोड से और क्या कहानी थी. हम वसीम भाई को क्यों तंग करते थे एक पर्टिकुलर प्लेयर के नाम से और लोग क्यों वो मैसेजेस भेजते थे और बहुत सारी इस तरह की यादें हैं. बट वो कुछ यादें हैं जो हम आपके साथ शेयर करते हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर. आइए देखते हैं. इट्स द आईसीसी मेन C20 वर्ल्ड कप ऑन ए स्पोर्ट्स द पवेलियन. तो वसीम बताइए कि इस युद्ध के अनुभव में आपकी प्रधानशन से क्या आप संतुष्ट हैं अच्छे तरीके से? वसीम भाई ने एक पैगाम भेजा है आपके थ्रू, बताइए. हाँ, वो था कि सुनते कानों देखती आंखों आप सबको वसीम अकरम का सलाम रोटी रच के ते मुंडिया नू तुन के. इसलिए हम यहाँ पे आए. आजकल का क्रिकेटर कमरे में घुसा है. आओ गल होगी गल होगी गल होगी गल होगी गल. हाँ, सलाम अलैकुम. ये आजकल के क्रिकेटर्स हैं जी. ब्लड प्रेशर चेक कर लें आप अपना. चेक कीजिए, अभी तक आया नहीं है रिजल्ट. जब करना जहालत वाली बात करना वहां. ब्लड प्रेशर का रिजल्ट तो आने दो ना. तुम पहले से ऊपर से देख कर चले गए हो. अब मैंने ये बात कर दी, ये वाली बात तुम काट दोगे बीच में से. मुझे ये लगता है मैं थोड़ी देर आपके साथ और रहा ना तो बिल्कुल जाहिल हो जाऊंगा. कितनी देर का ये रिवर्स प्लान के क्या हो रहा है? ये रिवर्स नहीं है. किडनी जोर पे आ रही है शरीर. आठ किलो कढ़ाई की तैयारी हो रही है. आपने मंगाई दाल है और कह रहे हैं 8 किलो कढ़ाई खाने. बड़ी देर तक ये बॉल नहीं मिला था दोस्तों. देखिए आपसे गलती क्या हो इस डिलीवरी पे. बॉल यहाँ से नहीं निकला. बॉल यहाँ से निकला. यहाँ पर बचना नामुमकिन है. जी, ये मैं केक अपने लिए नहीं काट रहा. मैं स्ट्रिक्ट डाइट पे हूँ, आप सबको पता होना चाहिए. ये एक वो बंदा इधर देखे उधर देखे नहीं है. और ये देखिए कैसा लग रहा है. सॉरी बाप, कितने किलो खाइए? 1.5 किलो लीम खाइए डाइट पे. 1.5 किलो लीम डाइट पे? झूठ बोल रहा है. अगर आप हमारे लिए क्यों काट रहे हैं? आप ये कह रहे हैं कि यहाँ ये स्टेज पे झूठ बोल देता है. यहाँ मिजबा मैं मान जाऊँ अगर तू रोक ले गेंद. मैंने कहा था ना मैं मान जाऊँ तू रोक ले. रोकी ना तू कभी मत रोकना. सारी जिंदगी तुमने कोई बॉल ही रोकी. बॉल लेट है. तो एक मुझे अच्छा लगा बॉल तो मैंने ऐसे वसीम भाई की तरफ ना ऐसे बॉल फेंका. इट वाज सिटिंग ऑपोजिट. दे डिडंट सी कि मैंने कहां से कौन सा बॉल तो मैंने फेंका. तो वसीम भाई ने ऐसे देखा उल्टे हाथ से देख के सही रन छोड़ देता. हूँ सही ने कहा थोड़ा बड्डा नहीं गेंद. वसीम भाई ने कहा हम लग रहे हो शायद आमिर सोच थोड़ा बड्डा है. ओके वापस फेंका. मैंने बॉल पकड़ के रख के मैंने हमें दो दो मिनट करके ना तो मैंने वही बॉल उठा के लिटरली मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ वही बॉल उठा के मैंने ऐसे सईद भाई की तरफ देखा. सईद भाई ने ऐसे बोला ये हमें ब्रेक में कह रहा था हमारे एक दो बड़े सीनियर क्रिकेटर हैं आगा जाहिद साहब और अर्शद बाटा जो बहुत फर्स्ट क्लास खेल रहे हैं. मुझे किसी ने फोन किया वो कह रहा आप आगा और बाटा हैं. मैंने कहा क्यों? कह रहा है दूसरे की तारीफ करते रहते हैं. विकी जो आपने जो 7 आउट किए इन स्विंगर किस तरह करूँ क्या चीज इन स्विंग कैसे करें? इन स्विंग कैसे वसीम मेरा अपना नहीं होता उसको.
बिल्कुल लास्ट मिनट वहाब का फोन जो है वो मुसलसल वहाब के हाथ में रहता है। आज से 15-16 साल पहले रिटायर के बाद मुझे पहले तो 2 महीने नींद ही आती थी पूरा दिन। इसका यूज होना पड़ता है बिकॉज वी डोंट गो होम, वी स्टे हियर फॉर द होल ड्यूरेशन ऑफ 2 गेम्स एंड देन वी डू द पोस्ट शो। सो ऑब्वियसली वहाब बीइंग प्रेजेंट क्रिकेटर इट्स वेरी टफ टू कॉन्सेंट्रेट एंड फर्स्ट 5 डेज एंड एवरीथिंग इज लाइक वहाब सीम बाय समथिंग सीम बाय समथिंग आ जाए बाबा और ये देखिए जनाब विकी भाईजान ने जो है वो तकरीबन हुक मार लिया था। 4 उंगलियों में की करता मैं, यही हो सकता है। कितनी उंगलियों के साथ? 4 उंगलियों के साथ। तू ये नहीं कह सकते कि 5 मिनट में आना। मैं भी नहीं कह सकता कि 10 मिनट आ जाए। अब मीटिंग हो रही है, कहा 10 आउट कर रहे 10 10। अच्छा अंदर जा रहे सही तरह बड़े आराम से बैठो। 9 नहीं है अंदर चला गया। वहाब रियाज जब फील्डिंग करते हैं तो उनकी कैसे थ्रो होती है? वसीम वहाब रियाज लग रहे हैं जुलूस से जिट मार रहे हैं। ये रे वहाब रियाज, ये सही बात है कि बिल्कुल ऐसी है। दिस इज द वे, दिस इज क्या कह रही है? क्यों लड़ाई हो रही है आप लोगों की? क्या वजह है? गाली गलौज हो रही है, क्यों हो रही है? मैं भाई मैं अगेंस्ट हूं इस चीज। यार एक बंदा वो मिनट बाद टीवी लगा देता है, कभी फोन उठा लेता है, कभी वीडियो बना लेता है, मुझे समझ नहीं आ रही। आप जो है ना थोड़े से बिटकॉइन दे दें उसको, ताकि उसका सुकून से प्रोग्राम करो। मैंने सुना आपको कहते हैं द वेल ऑफ बिटकॉइंस। और ये आप लोगों को खुद ही अंदाजा हो जाना चाहिए कि अल्हम्दुलिल्लाह कितने फारिग दोस्त हैं हमारे सारे के सारे यहाँ पर। Please, if you've been offended by us, we do apologize, or by me, I do apologize, but we'll just leave it at that. It's a game. Moving. Wahab, well done. And that's how it was. Well done. Good fun. Comedy show. Comedy show is easy, Janab. I think one of the things that we've achieved here is that we've brought humor and cricket together really well. And Wasim, what a sport and legend you have been. You have not had any barriers and ego. And I've worked with a lot of people. I know that a lot of people are making walls. This is my problem. I'm not sure about this. But mashallah, you haven't had any problem. But mashallah, you haven't had any problem. I think one thing I know everyone. But friends are also. कोलीग्स भी हैं, अभी प्रेजेंट प्लेयर के साथ तुम्हारे साथ भी काम किया हुआ है, एंड आई एम जस्ट कंफर्टेबल। आई नो जे जे सलमान वेरी वेल, एंड आई एम जस्ट बीइंग माय सेल्फ। दैट्स ट्रू दो, व्हिच इज अ सरप्राइज टू मेनी पीपल। दैट्स या आई सपोज वो समझते थे मैं खड़ूस बाबा हूंगा, बट आई एम नॉट दैट। एक बंदे ने तो आज ट्विटर पे बोला भी है कि मैं वकार यूनुस को समझता था कि एक नहायत ही सीरियस और बहुत ही विशेष इंसान है। विशेष एक्चुअली लिखकर रहे हैं, विशेष इंसान है। आई थॉट ही वाज वेरी सीरियस एंड विशेष। कौन है गदर? नाम नारे दसो ब्रेक इट रहा जनाब। एड्रेस है वहाब ने बनाया था। नहीं तो टेक अ ब्रेक राइट देयर ऑन द पवेलियन। सी यू ऑन द अदर साइड। कीप वाचिंग ए स्पोर्ट्स एंड टेन स्पोर्ट्स। Welcome back to the pavilion for the last time in this series, this event
of the ICC T20 World Cup. Main Fakhri Alam, aap dekh rahe hain Sports and 10 Sports. We're coming close to the end of this beautiful, wonderful and memorable journey. Thanks to all of you for your wonderful messages and good wishes. Wo break pe jaane se pehle koi roega nahi, theek hai na? Everyone stay strong boys. Stay strong boys. Stay strong. Stay strong. Stay strong. Sabse acche to jo hai wo aansu मिस्बा ने अपने जो है वो दबाए हुए अंदर सप्रेस किए हुए शुक्र है 30 दिन बाद ज्यादा सही अंडरस्टैंड ओके अच्छा एक ये यू नो वी आर गोइंग टू कम टू आवर क्लोजिंग नाउ एंड बट वी हैव अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस दैट आर पोरिंग इन फॉर आस्क द पवेलियन एक सवाल रिपीटेटिवली आ रहा है वो 5-6 दफा मुख्तलिफ लोगों की तरफ से तो मैं उसको समराइज करके पूछ लेता हूँ एवरीबडी ये मुख्तलिफ लोग हैं जो पूछ रहे हैं कि Each one of us, हम क्या करने लगे right after the World Cup. So, Misbah, where do you go from here? घर. घर. अपने. लाहौर. जाहिर है. ठीक है. और आप क्या मतलब आगे कोई short term कोई कभी commitments वगैरह आपके आने वाले दिनों में? नहीं अभी तो कुछ नहीं है. थोड़े दिन obviously we'll take rest and. So it'll be a bit odd कि तू अब घर जाएगा after 2 years to stay at one place for about a month or so. कुछ 2 साल में तो ये मिल जाए नहीं है ना वो बच्चा भी कहेगा भाई संडे वाला अब्बा आ गया संडे वाला अब्बा आ गया सो या दैट्स इट्स आई मीन ऑलवेज अ प्लेयर बड़ा इतना अरसा जब आप टीम के साथ हम रहे हैं 2 साल बिल्कुल टूर्स पे बहुत ज्यादा इन्वॉल्व आई थिंक उसके बाद घर पे रहना आप मिस करते हैं घर को और बड़ा एंजॉय करते हैं स्पेशली विद फैमिली स्पेशल डेज हैं और अभी यहाँ पे आ गया हूँ 1 महीना यहाँ पे गुजारा है तो इट विल बी फन ऑब्वियसली आप घर बहुत मिस करते हैं और लोगों को शायद जो लोग वसीम भाई बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हैं आप भी हम सब तो हमें तो आइडिया है कि क्या फीलिंग्स होती हैं जब आप दूर होते हैं और अब बस आपको लगता है कि बस फौरन से पहले आप घर पहुँचे मेरे साथ जो वेस्ट इंडीज पे हुआ कि जिस दिन सबसे ज्यादा जल्दी जिसको थी वापस आने की वही कोविड में वो फंस के 10-12 दिन और मुझे वहां पे रहना पड़ा तो आई थिंक घर जैसी कोई और जगह नहीं हो सकती बेशक बेशक वसीम फॉर यू इमीडिएट आई एम ऑफ टू लाहौर फॉर अ डे देन कमिंग टू दुबई फॉर 5 days एंड देन गॉट कपल ऑफ शूट्स इन कराची एंड देन माय फैमिली अराइव्स शनीरा एंड माय बॉयज अराइव फ्रॉम अमेरिका एंड देन आई विल बी बिजी विद देम लुकिंग फॉर फैमिली टाइम बिग टाइम फैमिली टाइम फॉर कार फॉर यू Fakhar, I've been away from home for what, good 4-5 months now. Yeah. And I've got 3 beautiful girls waiting for me, 2 yeah. daughters and a beautiful wife. Yeah. So, oh my God. Planning to, hold on, I'm not done yet. So, I'm gonna go home after this from here to Lahore and then 3-4 din ke baad Australia jayenge, 2-3 hafte ke liye. Aur dua kariyega, Bobby, especially you, ki main umre ke liye ja raha hoon. Inshallah. Hamare liye aap dua kijiye. Kya dua kare, tera car complete ho jaye. सामने बैठा तो फोन करके लोर कहता दाता साहब जरा दो दे तबीयत थोड़ी खराब नहीं आई मीन के यू नो दुआ करेंगे मैं पहुंच जाऊंगा उसके बाद वापस आएंगे एंड देन डोंट नो बच्चे भी आएंगे वापस सो वी गोना बी हियर इन लाहौर एंड सी व्हाट हैपेंस वेयर द लाइफ टेक्स अस ड्रू दैट वा फॉर यू फॉर मी कल जा रहा हूँ T10 के लिए उसके बाद मुझे जाना है श्रीलंका प्रीमियर लीग के लिए होपफुली PSL है और इंशाल्लाह इंशाल्लाह देखिए इफ आई कैन मेक अ कमबैक सो आई एम नॉट पुटिंग यू अंडर प्रेशर मार्बल्स और मार्बल्स और T10 के लिए वी विश यू ऑल द लक द होल कंट्रीज विश यू ऑल द लक थैंक यू वेरी मच बट आपके हर 4 ओवर क्या एक पवेलियन जरूर लगेगा ये बता दूंगा हम आपस में लगाएंगे दो चौके पहन के मेरा माइक ले आना तरीके बताए हैं कि कैसे बॉलिंग करनी चाहिए डेथ में कैसे शुरू में कैसे मिडिल में कैसे इंशाल्लाह तू खेल रहा होगा यहाँ बैठ के देखेंगे मैंने हमेशा ये बात बताई है कि प्रेशर में अच्छे से अच्छा बॉलर भी घबरा जाता है बिल्कुल आप लोगों ने बस ये बात याद रखी याद रखी आप कप्तान कौन है किसमें T10 में
अभी नहीं पता कोच कौन है? ना एक ओवर बाद आ गए होने राम है। तो आपका क्या प्लान है? आई गो बैक होम, आई एम ऑन द सेम फ्लाइट एज वहाब, आई गो बैक होम टू द फैमिली, द दुबई एयर शो इज हैपनिंग, सो आई गॉट टू गेट टू द दुबई एयर शो बिकॉज एयरप्लेन्स आर माय वीकनेस, एंड देन फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी हम पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा ई स्पोर्ट्स टूर्नामेंट लेकर आ रहे हैं, सो दैट्स व्हाट वी पुट टुगेदर एंड सो फोर, एंड द जर्नी कंटिन्यूज, बट आई शैल नॉट फॉरगेट these last 30 days that we have spent together. Yeah, absolutely awesome. Not awesome, awesome. Seriously. बिल्कुल हर आज दोस्तों हमारे जो हैं वो रिपोर्टें भी आई हैं हेल्थ की, कुछ लोगों के टेस्ट भी हुए और कुछ लोग शदीद परेशान हैं। हम उनको कह के आए थे कि अगर किसी का टेस्ट जो है ना 19-20 हो तो रिपोर्ट्स बेशक रोक लेना, कहना वो खराब सारे दिन रोक लिए हैं, अभी तक रिपोर्ट्स नहीं आए। अल्लाह ही रहम करे नहीं तो वेल आई थिंक विद दैट वी कम टू द एंड ऑफ द रोड फॉर दिस and I say we're gonna miss you, everyone's gonna miss the show actually, kyunki ek din chutti aayi thi beech mein, kitne depressed, and the next day hum aaye to aise laga jaise mahina nahi aaya, so it was really enjoyed every bit of it, aur mashallah wahab ki jo ye lebab chala liya abdul laatu chalana to keh raha tha na, bahut acche janab, it's all happening here, it's all happening only in the pavilion, all right, let's go, it's a sign band kariye, bye bye, band kariye lighta loota band kariye, all right wahab, thank you very much, good luck aapke aane wale dinon ke liye, for the journey bakar, thank you very much, what an honor and a privilege to be sitting next to you, thank you very much Wasim, what a legend you are, thank you, no questions about it, what an honor to be sitting right next to you, thank you, and thank you for everything, and Misbah, thank you all for the uric acid and the smiles, all the kadais and the 15 din gosht nahi khana, 15 saal nahi khana gosht, ab jo halaat chal rahe hain, aur dosto aap sab ka bahut bahut shukriya, thank you for this amazing journey, aap sab ke paighamat, aap sab ki mohabbatein, aapki feedback, we really really truly appreciate it, we hope that you enjoyed this journey in the pavilion, ye hai A Sports Pakistan ki tareekh ka sabse pehla HD sports channel, aur sports ki duniya mein ek naye safar ka aagaaz, aane wale dinon mein cricket ke alawa dusre बड़े-बड़े खेलों के ऊपर भी भरपूर तवज्जो आप देखेंगे ए स्पोर्ट्स की मैनेजमेंट की तरफ से, वसीम जो सदर हैं ए स्पोर्ट्स के, उन्होंने ये कमिटमेंट दी है, सो वी गोइंग टू बी सीइंग अ लॉट मोर एक्शन, और हम दुआगो हैं, उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में हम सारे पवेलियन में इकट्ठा हो सकेंगे, इंशाल्लाह। आई एम फख्र आलम, यू आर वॉचिंग द पवेलियन, दिस इज ए स्पोर्ट्स एंड 10 स्पोर्ट्स, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस ऑन दिस जर्नी ऑफ द आईसीसी मेंस टी20 वर्ल्ड कप, कांग्रेचुलेशंस टू ऑस्ट्रेलिया, एंड विद दैट साइनिंग ऑफ फॉर द लास्ट टाइम, गुड नाइट एवरीवन।